हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम J7 नेक्स्ट एक फ़ोन आया हुआ है जिसकी चार्जिंग ख़राब है। वो सॉकेट चेंज करेंगे, किस प्रकार से इजी मेथड से वो देखते हैं। जैसे कि फ़ोन को मैंने खोल लिया है और गन को गर्म करने के लिए रख दिया है। तो फर्स्ट अपन को ये चार्जिंग जैक निकालना है जो कि गलत तरीके से लगा हुआ है। इसकी जितनी भी पीछे की जो लेग्स है आपस में भिड़ी हुई है, ये सब इंडिविजुअल होनी चाहिए। ये आपस में एक दूसरे में मिक्सिंग हो रखी है जिसके कारण ये चार्जिंग नहीं होती है। अब अपन को गर्म करने का जो टेक्निक है वो इस तरफ से नहीं करनी है, क्योंकि इधर माइक है। जहाँ पे माइक नहीं होता उसके अपोजिट साइड से इसको गर्म करना है। तो इसको अपन गर्म करते हैं, एयर फ्लो अंदर से बाहर की तरफ रखना है। ये ऐसे ही रखा हुआ था, मतलब जिसने लगाया उसने गलत लगाया है। प्लेट अभी गर्म है, तो गर्म प्लेट में ही अपन डिसोल्डरिंग करते हैं ताकि इजीली हो जाए। डिसोल्डर अपन ने अच्छा सा कर दिया है। पेस्ट लगा हुआ है, इसको अपन हटा लेते हैं। भाइयों, अपन ने एक नया चार्जिंग ले लिया, उसकी सातों टांगों पे सोल्डर पेस्ट लगा दिया है। अब इसको लगाना है, कोई बेस रखना है नीचे, एक्यूरेट इस पे फिट करना है। और किसी भी एक टांग को, जो चार टांग है, उस पे रंगा लगा देना है। एक्यूरेट है, टुची अपन निकाल लेते हैं और इसको किसी बेस पे रखते हुए चिमटी की सहायता से इसकी जो पीछे से 6 टांगे, 4 बड़ी और 2 छोटे होल, इनको प्रेस करते हुए पेस्ट भरना है। सोल्डिंग पेस्ट इसमें पुश करते जाना है। इस बेस पे भी लगा दिया है चार्जिंग के, ताकि यहाँ से कभी नहीं खुलेगा। और ये यहाँ पे जाम हो चुका है। अब रहा पीछे की जो सातों टांगे हैं, उन पे एक एक बार आयरन को टच करके निकालना है। सिर्फ एक एक बार इसको टच करना और निकालना है। इसमें 5 जो टांगे बीच वाली है वो इजीली कनेक्ट हो जाती है। जो कोने वाली एक एक जो टांग है, जो पतली होती है, एक साइड ये माइनस होती है और एक तरफ ये प्लस के साथ कनेक्टेड होती है। तो उनको थोड़ा आयरन को तिरछा करके ही गर्म करना है, क्योंकि ये आयरन से डायरेक्ट उस गर्म नहीं होगी।
कोने की दोनों टांगों पे आयरन अपने हमें तिरछा चलाना, बकाया आयरन आप सीधा चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सॉकेट भी परफेक्ट लग चुका है। एक बार इसको क्लीन कर लेते हैं दोनों तरफ से, ताकि कहीं पे भी कोई भी पेस्ट लगा हो वो इजीली हट जाए। अब रहा इसकी चार्जिंग, चेक कर लेते हैं। जैसे नेक्स्ट को हमने फिट किया, बैटरी ली, कनेक्ट की, चार्जिंग लिया, कनेक्ट किया, चार्जिंग शो कर दी है। %28, तो ये इजीली चार्ज हो रहा है। भैया वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।